الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا وقال وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين معزز حاضرین ایک اہم وہ موضوع ہے انشاءاللہ ایک 10-15 منٹ میں کور کرنے کی کوشش کریں گے ہمارا موضوع یوں ہے کہ قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے بندے کا جو دل نرم ہوتا ہے نرم ہونے کے ساتھ ساتھ بے اختیار آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں یہ اصل میں نیک لوگوں کی عادت ہوتی ہے نبیوں کا شیوا ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ مریم میں کئی نبیوں کا تذکرہ فرمایا حضرت ابراہیم کا فلاں فلاں کا کرنے کے بعد کہا اذا تتلى علیہم آیات الرحمن نبیوں کی حالت ایسی ہوتی ہے جب ان کے اوپر رحمان کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو وہ دو کام کرتے ہیں خروا سجدا و بکیا اللہ کے سامنے سجدے میں گر جاتے ہیں اور اس حالت میں رونے بھی لگتے ہیں اس آیت کی تفسیر میں علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا وہ جملہ مشہور نقل کیا ہے کیا کہتے ہیں دیکھیے عمر رضی اللہ عنہ نے سورہ مریم کی اس آیت کو سیر کی تلاوت فرمائی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اس ٹکڑے کی تلاوت فرمائی سجدہ کیا سجدہ کرنے کے بعد اٹھے کہنے لگے اب سجدہ تو باقی ہے مگر آنکھوں سے آنسوؤں کا جاری ہونا بند ہو گیا ہے اللہ کب کی بات ہے یہ تقریباً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سمجھیے آج سے 1300 سال پہلے کی بات لگتی ہے تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام قرآن کی آیتیں پڑھتے تو اتنا متاثر ہوتے تھے کہ پتھر دل بھی موم ہو جایا کرتا تھا عمر رضی اللہ عنہ سجدہ کرتے بولتے آنکھوں سے آنسوؤں کا جاری ہونا بند ہو گیا ہے قرآن کریم میں مختلف مقامات میں اللہ تعالیٰ نے نصارہ کی تعریف فرمائی اہل کتاب جو ہوتے ہیں نا جس کرسچن بولتے ہیں آج سے کرسچن نہیں وہ نبی کے زمانے میں جو تھے وہ کیسے موحد تھے آپ جانتے ہیں جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ اور دیگر صحابہ اکرام مکہ میں پریشانی ہوتی ہے بول کے اللہ کے نبی بولے تمہیں حبشہ چلے جاؤ حضرت صحابہ اکرام سمندر کا سفر کر کے حبشہ گئے حبشہ گئے تو وہاں ایک بادشاہ تھا جس کا نام تھا نجاشی کافی تفصیل ہے اس کے سامنے گئے جا کر جو ہے جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے ماشاء اللہ سورہ مریم کی ابتدائی آیتیں پڑھی تھیں سورہ مریم کی ابتدائی آیتیں کیا ہیں مریم کا پاکیزہ تصور کیا تھا مریم کون تھی وہ کیسی عورت تھی باکمال خاتون میں سے ایک تھی کیسی پاک دامن تھی جب جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نجاشی کے سامنے آیتیں پڑھنے لگے تو وہ قرآن نے مریم کا پاک دامنی کا جو پاکیزہ تصور کا نقشہ کھینچا تھا وہ سن کر بے اختیار نجاشی کی آنکھوں سے آنسو آنے شروع ہو گئے حالانکہ وہ نصرانی تھا اور اصل موحد تھا یعنی ان کا عقیدہ یہ تھا اس وقت اہل کتاب کا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہیں اور وہ نجاشی عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا نہیں مانتا تھا چنانچہ ام سلمہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں مسند احمد کی روایت ہے میں نے دیکھا جتنے درباری تھے وہ بھی زار و خطاب رونے لگے یہاں تک کہ داڑیاں بھی تر ہو گئیں اللہ تعالیٰ نجاشی کا اور اس کے درباری جو مریم کی آیتیں سن کر رو پڑے تھے اس وقت نقشہ کھینچتے ہوئے اللہ اس کی تعریف کرتا ہے وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب انہوں نے حق کو سنا مریم کے پاک تصور کے بارے میں سنا تو تم دیکھو گے کہ ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں اس لیے کہ انہوں نے حق کو پہچان لیا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ اے ہمارے رب ہم ایمان لے آئے اے اللہ ہمیں اللہ تعالیٰ تیرے اوپر ایمان لانے والوں میں سے لکھ دے ایسا جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ تعریف فرمائی اور اسی طریقے سے سورہ بنی اسرائیل کے آخر میں وہ آیت ہے ان الذین یتلون کہا اذا تتلى علیہم آیات اس میں کہا یخرون للاذقان یبکون ویزیدہم خشوعا کہا کہ ایسے ہوتے ہیں اہل کتاب جب آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو اپنے جو ہے چہروں کے بل گر جاتے ہیں گڑ گڑاتے ہیں اور ان کو رونا بھی آ جاتا ہے تو ان تمام آیتوں سے بولنے کا مطلب یہ ہے کہ آج کل ہمارا دل بہت سخت ہے
कभी तो इतना सख्त होता है कि पत्थर से भी ज्यादा सख्त होता है। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह बकरा में कहा وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنُ الْأَنْهَارِ, देखो इंसानों तुम्हारा दिल तो इतना सख्त हो जाता है कभी पत्थर से भी चश्मे टूट पड़ते हैं मगर तुम्हारी आंखों से आंसू जारी नहीं होते। और अल्लामा इब्नुल क़य्यिम रहिमहुल्लाह कहते हैं बंदे के लिए दो अजाब है दुनिया में, वो बड़ा अजाब आने वाला नहीं, सैलाब वगैरह नहीं, दो अजाब है दुनिया में। एक अजाब तो ये है बंदा अल्लाह का जिक्र करना चाहता है फिर भी तौफीक से महरूम हो जाता है, जबान चलती नहीं। हम देखते कभी देखे बहुत बड़ा अजाब है ये। और उसी तरीके से आंखों से आंसुओं का जारी न होना ये भी जो है बहुत बड़ा अजाब है बंदे के लिए। तो सबसे पहले हम आज के दर्स से पैगाम ये देते हैं अपने जाहिर से बढ़कर बातिन की तामीर करो। आप अपने दिल को देखो, ये दिल देखने में छोटा लगता है मगर मिनटों मिनटों में बदलते रहता है। कभी उसके अंदर अल्लाह ताला की तकदीर पर बनाए हुई तकदीर पर राजी हो जाता है, कभी बुराई की तरफ जाता है, कभी बुराई से मलामत करने लगता है। अल्लामा इब्न क़य्यिम रहिमहुल्लाह तो कहते हैं कि इंसान का नफ्स एक मिनट में तीन तीन हालतों से गुजरता है। अगर वो कुरानी आयतों को पढ़कर रोता है तो मुतमइन्ना बन जाता है, कभी बुराई करता है तो लवामा बन जाता है, और कभी बुराई करने लगता है तो जो है अम्मारा बन जाता है। ये तीनों अपने नफ्स की बदलती हालतों और कैफियतों को इंसान अगर कंट्रोल कर ले और अपने नफ्स को नफ्स मुतमइन्ना बनाए तो माशाल्लाह मैं समझता हूँ हम इस दुनिया और आखिरत में कामयाब हो सकते हैं। बहरहाल कुछ अहादीस जिक्र कर अपनी बात को खत्म करते हैं। आप जानते हैं कि इस दुनिया में सबसे ज्यादा मुत्तकी अगर कोई इंसान थे तो वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। आपने जो तक्वा और कमाल दर्जे की खशियत पाई थी शायद दुनिया में किसी ने न पाई हो। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था लोगो अमा इन्नी ला अख्शाकुम लिल्लाहि व अत्ताकुम लह, बोले लोगो अगर अल्लाह ताला से ज्यादा डरने वाला खशियत इलाही का अगर कोई मालिक हो तो मैं हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आप को पेश किया। इससे ज्यादा मुत्तकी इंसान, इससे ज्यादा अल्लाह से डरने वाला बंदा न दुनिया ने इससे पहले देखा और क़यामत तक न देख सकेंगे। दुनिया के सारे इंसानों के तकवे को जमा किया जाए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक फर्द वाहिद के तकवे का मुकाबला नहीं कर सकते। चुनाचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तिलावत होती थी माशाल्लाह वो तिलावत तो ऐसे होती थी हजरत साहबा किराम ने सुनी वो तिलावत, बड़े खुश नसीब थे वो हजरत साहबा। उस वक्त रिकॉर्ड वगैरह नहीं था, वो हमारे पास महफूज नहीं रही चीज़, वो नबी पर हमारा ईमान गायबाना है ना। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान की तिलावत करते तो आपका क्या हो क्या हाल होता देखिए। रिवायतों में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुरान की तिलावत करती तो करते तो आप ऐसा रोते मालूम होता कि किसी खाली बर्तन को पानी में डालकर चूल्हे पर रख दिया गया है। कैसे जैसे मिसाल तौर पर अंडे उबलते देखें आप खाली बर्तन में, अगर अंडे डाल के रखे तो क्या होता उसमें आवाज आती वो फी सदरी ही अजीज उनका अजीज मिर्जल बोलते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोने कैफियत ऐसे होती कि जैसे पानी पक रहा हो वैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने से आवाज आया करती थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत मौकों पर रोए हैं, कैसे कैसे रोए हैं। सही बुखारी की रिवायत है इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे सूरतुन निसा मेरे मुझसे कहा कि कुरान पढ़ो। जिस दिल पर कुरान उतरा वो दूसरों से कह रहे हैं कि मेरे ऊपर कुरान पढ़ो। तो अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा या रसूल अल्लाह कुरान तो आपके दिल पर उतरा है मैं आपको पढ़कर सुनाऊं, ये क्या खुशनसीबी थी हजरत सहाबा इकराम की। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म सर आंखों पर इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पढ़ना शुरू किया सूरह निसा। जब इस आयत पर पहुंचे फकैफ इज़ा जीना मिन कुल्ली उम्मतिन बिशहीदिन व जीना बिका अला हाउलाई शहीदा, क्या था आयत का मतलब। आयत का मतलब ये था ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरा महशर की अदालत को उसके बारे में जरा तसव्वुर करो, जब आपको सारे नबियों पर गवाह बनाकर उठाया जाएगा तो आपका क्या हाल होगा। तो आयत में बताया गया था। हजरत इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं इस आयत पर पहुंचे तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्ने मसूद से कहा हस्बुक हस्बुक रुक जाओ रुक जाओ। इब्ने मसूद कहते हैं जैसे ही मैंने अपनी आंखें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर की तरफ उठाए तो आपकी आंखों से आंसू जारी थे।
ये क्या रोना था? ये अल्लामा इब्ने हजर रहिमहुल्लाह कहते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के दिन की जिम्मेदारी का एहसास करके रो रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी यह आयतें रुला देती थी? चुनाचे इसी तरीके से कई रिवायतों में आता है, अबू ज़र रज़ी अल्लाहु अन्हु कहते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी ये आयत को रात भर पढ़ते रहते यहाँ तक के सुबह हो जाती थी। जैसा कि आता है रिवायतों में कि वो इन तुअज़्ज़िबुहुम फ़इन्नहुम इबादुक व इन तग़फ़िर लहुम फ़इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। इस आयत को पढ़ना था ज़ारो क़तार रोते रोते। आज रिवायतों में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह की, और देखिए ये नबी कैसा है, नमाज में खड़े होकर अपनी उम्मत का कभी मुस्तकबिल का ख्याल करके भी रो पड़ता है। हजरत अमर इब्ने आस रज़ी अल्लाहु अन्हु कहते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन जो है इब्राहिम अलैहि सलाम की ये दुआ पढ़ी। क्या कही? सूरह इब्राहिम में उसका जिक्र है, वमन आसानी फइन्नक गफूरुर रहीम। हजरत इब्राहिम कहते हैं, फमन तबिअनी फइन्नहु मिन्नी। ऐ अल्लाह, जो मेरे ऊपर ईमान लाया वो मुझ में से है, जिसने मेरी नाफरमानी की। इब्राहिम ने कहा तो अज़ाब मत दे, बल्कि कहा तो बख्शने वाला मेहरबान है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अपनी कौम की फिक्र हुई, ऐ अल्लाह अगर तू अजाब देता ये तेरे बंदे हैं, अगर तू उनको माफ करता है बेशक तू गलबे वाला हिकमत वाला है। तो इब्राहिम को अपनी उम्मत की फिक्र, हजरत ईसा को अपनी उम्मत की फिक्र, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हालत नमाज में अपने दोनों हाथों को ऊपर उठाते, ऐसी रिवायत में आता है, अपने दोनों हाथों को ऊपर उठाया ऐसे और ज़ारो क़तार रोने लगे। इतना रोया, इतना रोया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के सामने खड़े होकर, और आपकी ज़बान पर ये अल्फाज जारी थे, उम्मती उम्मती, मेरी उम्मत का क्या होगा, मेरी उम्मत का क्या होगा। और आप जानते हैं नारे जहन्नम से बचाने का जो फिक्र और जो ढंग और जो जज्बा नबी के अंदर था वो किसी नबी के अंदर नहीं पा सकते आप। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथों को उठाकर ऐसा उम्मती उम्मती कहकर रोने लगे, तो अल्लाह तबारक व तआला ने जिब्रील अलैहि सलाम से कहा कि जाओ इज़हब इला मुहम्मद फसलहु मा युबकी। बोले ए जिब्राइल तुम्हें जाओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। वो मेरे सामने खड़े होकर अपने हाथों को ऊपर उठाकर अपनी उम्मत की खातिर रो रहा है। जिब्रील अलैहि सलाम गए, जाके पूछने लगे क्यों रोते हो? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शायद कहा होगा कि मेरी उम्मत का क्या हाल होगा। फिर जाकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से जो है जिब्रील अलैहि सलाम गए, तो अल्लाह तबारक व तआला ने जिब्रील के जरिए बोलकर भेजा, अरे मोहम्मद आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, कयामत के दिन आपको अपनी उम्मत के बारे में ज्यादा फिक्र करने की जरूरत नहीं है, हम आपकी उम्मत से राजी हैं, आप अपनी उम्मत के बारे में बुरे अंदेशे मत करो। तो इस हदीस से मालूम होता है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक दिल में अपनी उम्मत के तय कितना रहम दिली थी। इतना रोते अल्लाह ताला को कभी इतना उसमें आप पर रहम आ जाता, जिब्रील को फौरन भेजते। और उसी तरीके से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई मौकों पर आयतें पढ़ के आप दीदा हो जाते। उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु के बारे में आता है, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं, क्या कहते हैं, जब उमर रजी अल्लाह अन्हु बिस्तर पर हैं तो मैं देखता हूँ कि कुरान की आयतों को पढ़ के रो रो करके उमर के चेहरे में काली दो लकीरें पड़ गई थी। ऐसे कहा खत्तानी अस्वदान, दो लकीरें पड़ गई थी। उमर रजी अल्लाह अन्हु का रोना भी बड़ा खतरनाक होता था। नमाज में खड़े होकर अभी यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़ते, हालांकि उस जमाने में माइक भी नहीं होती थी, सहाबा इकराम बोलते, उमर रजी अल्लाह अन्हु याकूब यूसुफ के गुम जाने पर जो रोते और कहते कि मैं अपनी शिकायत सिर्फ अल्लाह से करता हूँ, तो रो रहे के रोते रोते आंखें चली गई ना याकूब अलैहिस्सलाम की। तो उन आयतों को पढ़कर इतना रोते कि उमर के रोने की आवाज मस्जिद के आखिरी सब में सुनाई दिया करती थी। और उसी तरीके से उमर रजी अल्लाह अन्हु कभी सूरह तूर पढ़कर भी रोया करते थे। पता नहीं सूरह तूर की इब्तिदायतों में क्या रखा है, इन ये वो अजीम सूरत है जो पीछे गैर मुस्लिम के इस्लाम लाने का जरिया भी बनी है माजी में। तो अल्लामा इब्नुल क़य्यिम रहिमहुल्लाह कहते हैं कि उमर रजी अल्लाह अन्हु जब आयतें पढ़ते सूरह तूर की इतना रोते यहाँ तक के बीमार हो गए, यही अल्फाज हैं, और इतना बीमार हो गए कि लोग इयादत को आ गए। ये हमारे असलाफ थे, ये हमारे सहाबा थे,
जिन्होंने कुरान के ज़माने नुज़ूल को पाया था लेकिन कुरान पढ़ते तो कैसे दिल नरम हो जाते हैं, ये अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु हैं। कुफ़ारे मक्का की औरतें जब अपने घर के आंगन में खड़े होकर कुरान पढ़ते हैं, कुफ़ारे मक्का की औरतें अबू बकर की तिलावत को सुनकर रोया करती थी। और जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हो गए तो उस मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयशा से कहा, तुम्हारे बाप को बुलाओ। तो तुम्हारे बाप को बुलाओ ऐसे बोले तो उस वक्त आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, या रसूल अल्लाह, आप जिंदा हैं, आप बीमार हैं, तो अबू बकर ऐसे नरम दिल आदमी हैं, जब मुसल्ले पर खड़े होते हैं तो इतना रोते हैं कि अपने आप पर काबू पाना उनके लिए मुश्किल हो जाता है। ये अबू बकर का दिल है, कुरान पढ़ते तो ऐसे असर होता है। लिहाजा इन तमाम वाकियात को नकल करने के बाद अल्लामा नौवी रहिमहुल्लाह ने कहा, अल बुका इंदा क़िराअतिल क़ुरान मिन शियमि सालिहीन, कहा कि रोत कुरान पढ़ते वक्त अगर रोना आ जाता है तो ये एक नेक लोगों की सिफत होती है। कुरान पढ़ते वक्त आंखों से आंसुओं का आ जाना अल्लाह की बहुत बड़ी नियमत होती है। याद रखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, दो आंखें ऐसी हैं जिन पर जहन्नम की आग आराम हो जाएगी, उसमें एक आंख वो है जो अल्लाह ताला की खशियत से रोती है, ऐन बकत मिन खशियतिल्लाह। और जब इंसान रोता है आंखों से आंसू आते हैं तो ये दिल के नरम होने की बहुत बड़ी नियमत है। हजरत सहाबा इकराम सहाबियत बहुत रोया करती थी। आयशा रजी अल्लाह अन्हा के इस कौल से हम अपनी बात को ख़त्म करते हैं। आयशा रजी अल्लाह अन्हा जब भी नमाज के लिए खड़े होती तो बहुत रोया करती थी। अल्लाह के नबी के ज़ेर सायत तरबियत याफ्ता ये उम्मुल मोमिनीन है, कभी खड़े होती तो हिचकियाँ आ जाती। तो हजरत साहबा इकराम पूछते, क्यों आप रोते? तो क्या बोलते मालूम है, कभी कभी कुरान की आयतों को पढ़ती हूँ तो मुझे अपने गुनाहों का एहसास हो जाता है। وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتين الزكاة। ये सूरह अहज़ाब की आयत है। अल्लाह ताला नबी से फरमाता है कि आप तुम अपने घरों में ठहरी रहो। आजकल की तरह वो अज़वाज मुतहरात फिरती घूमती नहीं थी, अपने घर में रहती थी। तो एक मरतबा ऐसे हुआ, जंग जमल आप जानते हैं तारीख में, हजरत आयशा और हजरत अली के दरमियान ये जंग हुई थी। एक मरतबा हजरत अली वगैरह से लड़ने के लिए जंग में निकल गई, कहाँ जाके जमल जमल में लड़कर आई। तो आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं, वकर्न फी बुयूतिकुन्न, ऐ नबी की बीवी अपने घरों में ठहरी रहो, इस आयत पर मैं पहुंचती हूं तो मुझे वो गुनाह याद आता है। जिंदगी में मैंने कभी अल्लाह की नाफरमानी नहीं की थी, जिंदगी में एक मरतबा जंग के लिए जो निकली वो गुनाह का एहसास मुझे मुकम्मल तौर पर जो है रुला रहा है। बहरहाल ये याद रखिए, कुरान की कौन सी आयत कब रुलाती नहीं मालूम है। पढ़ते जाओ दिल नरम होता, बगैर जो है इख्तियार की आंखों से आंसू आ जाते हैं। लेकिन यह बात याद रखिए, जो लोग कुरान को समझ कर पढ़ते हैं उनके लिए बहुत खुशखबरी है, वो लोग समझते हैं फला फला है। लेकिन सवाल यह है कि जो नहीं पढ़ता वो क्या, जो नहीं समझता वो क्या करे? उसके लिए तो हम कहते हैं आज के दौर में अपने दिल को नरम करने के लिए सबसे अच्छी बात अगर कोई है तो कुरान का मुताला करो, कुरान का तर्जमा पढ़ो, मफहूम समझो। जन्नत का जिक्र आता तो वहाँ खड़े होकर अल्लाह से सवाल करो, जहाँ जहन्नम का जिक्र आता है तो वहाँ अल्लाह तबारक व तआला से पनाह मांगो। और आप खास तौर पर हम आपको नसीहत करते हैं कि मक्के मदीने की तिलावत को गौर से सुनो। आप ये अब खुद दुनिया में मिशारी हैं, सादल नामिली सब भी हैं, लेकिन मक्के मदीने के आइम्मा की तिलावत सुनने के लिए खास तौर पर नसीहत क्यों करते बोले तो ये वो मकामात हैं जहां कुरान उतरा है। माशाल्लाह मक्के में भी मदीने में भी वहां की आइम्मा की तिलावत सुनेंगे ना, माशाल्लाह दिल नरम हो जाएगा। तो जैसे सलावल बुदर हैं, यासर दौसरी हैं, माहिर मोहली, अब्दुल्ला बिन अव्वद रजवानी, हमारे कौम की मुसीबत यह है कि हम लोगों को क्रिकेट खिलाड़ियों के, कैप्टन के, फिल्मी सितारों के नाम याद हैं, आइम्मे हरम के नाम याद नहीं है हमको। ये बड़ी हमारी सबसे बड़ी खराबी है। अगर कुरान से मोहब्बत होती तो होता तो हम आपको नसीहत करते हैं कि मक्की मदीन की तिलावत को सुनो, आप दिल नरम होता है। और माशाल्लाह अरब वगैरह में तो इसका बहुत एहतमाम होता है। इमाम साहब पढ़ते जाते हैं, रोते जाते हैं, पीछे वाला माना समझता नहीं समझता, दिल नरम हो जाता। और एक बात ये भी आपको बताते हैं,
अगर रोना आता है तो जहां तक हो सके उस पर कंट्रोल करने की कोशिश करो। क्यों? इसलिए कि बंदा जब रोने लगता है तो अल्लाह की खातिर रोता है, अगर बीच में शैतान का हमला हुआ तो रियाकारी और दिखावे की तरफ भी जा सकता है। अल्लामा बिन बाज़ रहिमहुल्लाह ने इसीलिए नसीहत फरमाई, जहां तक हो सके, देखेंगे आप शोरे वगैरह को, जहां तक हो सके कंट्रोल करने की कोशिश करते ही रहते, आवाज में ऐसा जो है लर्जा पैदा होता है, बस रुकू कर देते हैं ऐसे। और उसी तरीके से ये बात याद रखिए, दुनिया में कोई भी इंसान रोता है, याद रखिए, खुतबे में, तिलावत में, नमाज में, कहीं में दुआ करते हुए कभी उसकी नीयत पे हमला नहीं करना। लोग अगर यहाँ होता है, इंडिया वगैरह में कैसा होता है, कोई कुरान पढ़ के रो दिया तो लोग बोलते हैं मौलवी साहब के घर में परेशानी है, सका इसलिए कि रोगल रहे हूँ, दे ये गैस की शिकायत है, सका है नहीं, हमला नहीं करना किसी की नीयत पे। सुफियान सौरी रहिमहुल्लाह, क्या देखो, सुफियान सौरी बहुत बड़े आलिम दीन, उन्होंने एक दिन एक आदमी को रोते हुए देखा, सुफियान सौदी रहिमहुल्लाह ने एक आदमी को रोते हुए देखा, अल्लाह की खातिर रो रहा था, बोले ये रियाकार है, ये रियाकार है, दिखावे के लिए रो रहा है। तो सुफियान सौदी रहिमहुल्लाह कहते हैं, एक नेक बंदे के दिल पर मैंने हमला किया, इस गुनाह के एहसास ने मुझे 6 महीने तक क़ियामुल लैल से महरूम कर दिया। अल्लाह, कैसी महरूमी, लिहाजा किसी की नीयत पर हमला मत करो। आप कोई भी रोता है तो उसको छोड़ने दो। और हम आपको बताते हैं अपनी जिंदगी में ये रोने के मकाम जब आते हैं तो इंसान जरा रो लेना, जल्दी रोकना नहीं उसे, इसलिए कि ये नियमत बहुत देर से मिलती है और जल्दी छिन जाती है। ये कुरान पढ़कर मुतासिर होना, ये करना, और अपने बच्चों को मचा लो। अब देखते हैं कुरान के अंदर वो ताकत है जो जिद्दी बच्चों की जिद को खत्म कर देती है, रोते बच्चों को खामोश कराती है, और ऐसे रोंग पे खड़े होते हैं। अल्लाह ताला सूरह ज़ुमर में इरशाद फरमाता है, कुरान ऐसी चीज है जब इंसान पढ़ते हैं तो रोंग पे खड़े होना क्या मतलब है, अगर कोई न्यूज ऐसी सुने आप जो आपकी फितरत के खिलाफ होते, बोले पूरे बाला खड़े हो गए मुझे, दुनिया की खबरें सुनकर बाल खड़े होते हैं, लेकिन कुरान सुनकर हमारे बाल खड़े होते हैं, खौफ आता, आंखों से आंसू आते, ये बहुत कम होता है। अल्लाह तबारक व तआला से हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको नबियों की तरह, खुसूसन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा करम के नक्श कदम पर चलते हुए कुरान को तदब्बुर से, गौर से पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सबको अपने दिलों की इस्लाह कुरान के जरिए करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।